ऑक्सीजन के बिना तो जीवन संभव ही नहीं है। अभी कोरोना वायरस में ऑक्सीजन के महत्व को आप सबने देखा है। अगर सिर्फ 5 सेकंड के लिए भी धरती से ऑक्सीजन खत्म हो जाए तो पृथ्वी की ऊपरी सतह पर मौजूद ओजोन लेयर खत्म हो जाएगी। इस परत पर ऑक्सीजन के पार्टिकल होते हैं। ओजोन परत के खत्म होते ही सूरज की हानिकारक यूवी किरणें सीधा धरती पर आने लगेंगे। परिणाम स्वरूप धरती इतनी तेज गर्म हो जाएगी कि लोगों की त्वचा जलने लगेगी। अचानक ऑक्सीजन के खत्म होने पर धरती 10 से 12 किलोमीटर अपनी सतह से नीचे खिसक जाएगी। धरती पर बने सीमेंट और कंक्रीट के घर और बड़ी बड़ी इमारतें टूट जाएंगी। धरती का सारा पानी वाष्प बनकर उड़ जाएगा। बड़े बड़े महासागर बहुत तेजी से सूखने लगेंगे।